गर्मी के मौसम में अदरक को यदि बाहर रख दिया जाए तो यह सूखने लगती है, और यदि इसे पॉलीथीन में बंद करके फ्रिज में रख दिया जाए तो यह पानी छोड़ देती है, जिससे यह गलने लगती है। तो यह लंबे समय तक ताज़ी बनी रहे, इसके लिए आप इसे एक डिब्बे में बंद करके फ्रिज में रख दें। आप देखेंगे कि यह लंबे समय तक खराब नहीं होगी।